दोस्तों ये हरामी पंचर वाला ट्यूब में खीले से छेद कर देता है। फिर बाइक वाले से कहता है, भाई साहब आपके ट्यूब में 5 पंचर है। तब ये आदमी कहता है, ठीक है आप पंचर लगा दो। फिर ये पंचर वाला जल्दी से पंचर लगा के आदमी से कहता है, भाई साहब आपके पूरे 500 रुपए हो गए। तब ये आदमी उसे पैसे देकर चला जाता है। फिर ये पंचर वाला कहता है, अगर इस तरह काम चलता रहा तो बहुत जल्दी मैं अमीर बन जाऊंगा। तभी वहाँ ये मौलवी आकर कहता है, भाई मेरी बाइक का पंचर लगा दो। तब ये आदमी कहता है, आप इधर बैठो मैं अभी लगा देता हूँ। फिर ये जल्दी से ट्यूब में छेद कर देता है और फिर पंचर लगा के मौलवी से कहता है, आपके 400 रुपए हुए। तब ये मौलवी उसे पैसे देकर कहता है, भाई तुमने हमारे एरिया में दुकान की है, मैं पूरे एरिया वालों को तुम्हारी दुकान पर भेजूंगा। कुछ देर बाद 2-3 कस्टमर मौलवी का नाम लेकर आते हैं और इस पंचर वाले से ट्यूब लगवाकर पैसे देकर चले जाते हैं। फिर ये पंचर वाला कहता है, अब दुकान बंद करके जानू के लिए तरबूज ले आता हूँ। फिर ये उसी मौलवी की दुकान पर आ जाता है और मौलवी से कहता है, मौलवी साहब अच्छा हुए आप यहीं मिल गए, मुझे आपका शुक्रिया अदा करना था, लेकिन अब जो हुआ उससे पहले श्याम बाबा जी का नाम लेकर वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना। फिर ये मौलवी कहता है, तुम्हें जो कस्टमर पैसे देकर गए हैं वो सारे नकली पैसे हैं। दरअसल मौलवी ने इसे ट्यूब में छेद करते देख